गाइस अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं और अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें। जी दोस्तों, आज हम आपको एक 250 वाट SSA 250 यानी 250 वाट का एम्पलीफायर का रिव्यू करके दिखाएंगे और बताएंगे कि वर्किंग कैसे करता है। जी, ये आपका मेन ट्रांसफार्मर है। इसकी जो है प्राइमरी वाइंडिंग और ये सेकेंडरी वाइंडिंग, और ये 220 वोल्टेज को स्टेप डाउन करके 0 से लेके 30 वोल्ट यानी 30 वोल्ट कन्वर्ट करता है। इसके आगे आप बताएं, ये इसका ड्राइव वोल्टेज है, इसको निकाल दिया पहले से। उसके बाद ये AC निकाल के अब यहाँ इसमें देखिए ये कैपेसिटर लगा है, नहीं ये ब्रिज रेक्टिफायर से AC को DC में बदल के फिल्टर कैपेसिटर 15,000 माइक्रोफैरड 50 वोल्ट, ये जो पल्सेस बची रहते हैं उनको फिल्टर करके फिर यहाँ से पेवर शुद्ध DC 40 वोल्ट तैयार होता है। जो यहाँ ये रेजिस्टेंस में नीचे एक वायर आया हुआ है, देखेंगे हम कौन सा वायर आया है। हरा वायर, देखिए हरा वायर, देखिए हरा वायर दिख रहा है, ये दिख रहा है, ये हरा वायर दिख रहा है ना, ये हरा वायर से इनके जो है हरा वायर से बता दें, हरा वायर से ये ट्रांजिस्टर के थ्रू वोल्टेज ट्रांजिस्टर में दिया जाता है। ये ड्राइव वोल्टेज है, ये पॉजिटिव वोल्टेज है, ये पॉजिटिव वोल्टेज भी आया हुआ है। और ये हरा वोल्टेज है ना, हरा वाला हरा ग्राउंड है। ग्राउंड कैसे है, ये ग्राउंड बोले तो ग्राउंड है नहीं, तो ग्राउंड होता क्या है, जब इसमें मेन में ये आउटपुट ट्रांसफार्मर है, ये आहूजा का, यहाँ से इस बीच वाली प्राइमरी में E1 और E2, E1 ये पहले चैनल का है और ये दूसरी तरफ ट्रांजिस्टर सेकंड साइड का E2 है। तो जब इसमें नेगेटिव सप्लाई दी जाती है तो इससे भी नेगेटिव आएगा और इससे नेगेटिव, ये नेगेटिव इधर ये चैनल में आएगा इस साइड में, और ये दूसरा E2 जो है दूसरे इस साइड में आएगा। ये बीच वाले में बीच टिप में न्यूट्रल दे देते। अब क्रिया कैसे होती है, जैसे भी हम इसमें इधर से आईडियो, कहाँ गया आईडियो का वायर, ये जो पीला वायर गया ना, ये मेन मास्टर बैलून से ये पीला वायर आपको मिलेगा इस यहाँ 5 ड्राइवर बोर्ड में दिया गया है, और इससे 30-55 ड्राइवर ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं। इन्हीं से एक ये जो ऑरेंज कलर का इन 3 ट्रांजिस्टरों में ड्राइवर वोल्टेज पहुँचाता है, और इधर एक ड्राइवर वोल्टेज येलो कलर का, ये येलो कलर का है, ये भी ड्राइवर वोल्टेज इन 5200 ट्रांजिस्टर में पहुँचाता है। जब ड्राइवर वोल्टेज पहुँचाता है तो इनमें स्विचिंग की क्रिया होती है। उसी तरह ये ट्रांसफार्मर इधर सेकेंडरी से इधर ऑन से यहाँ पर आउटपुट जनरेट करता है। चलिए दोस्तों, ये रहा हमारा रिव्यू 250 वाट आहूजा कंपनी के एम्पलीफायर का। तो अगली वीडियो में आपको इसको रिपेयरिंग करने के बारे में बताएंगे कि इसकी फॉल्ट फाइंडिंग क्या है और इसको रिपेयर कैसे करेंगे। थैंक यू।